good. It's called a fail, but it's a traditional fail. It's not a fail. The winner of 1,20,000. Golden cherry. Oh, do you like it? यति बडा अच्छा त लाग्दैछ अच्छा लाग्दैछ क्या कुरा स्पिन अलिक यता आएर कुरा त्यसरी टाउको दाजु पनि आइपुग्यो. He is my elder brother from my auntie. Younger son of from my one of the. ठिक छ. Oh, ठिक साइजको भएछ है. अब यो this is the main. Chunni, where is your chunni again? Scarf. त्यस्तो होइन ब्याक साइडबाट अनि थ्याङ्क यू भन्दा ठुलो मम्मीलाई थ्याङ्क यू Tea of my home, but I don't drink milk tea. I'm going to talk about the chai pee ravi. My elder brother is having cup of tea. कहाँ जाएगा? ताजमहल देखने जाएगा. ताजमहल आगरा जाके आएगा. चल. अपना ताजमहल देखने जाएगा क्या भी हम लोग? चलो ना. सुबह सुबह हमको कहीं जाने में हमको बहुत आलस लग रहा है. I'm feeling literally tired to go anywhere because of journeying, journeys. And this is my brother's almost done. घर देखने जा रहा है जो under construction है. I'll show you right now. Oh. This is under construction right now. Put your hand लगा. ये हम लोग का entrance है. This is the way we will enter our room. फिर यहाँ में एक रूम है, यहाँ में एक रूम है, उसमें एक रूम है. ये हम लोग का किचन एंड ड्राइंग रूम. ये और ये हम लोग का रूम. ये अंडर कंस्ट्रक्शन है. दिस इज अंडर कंस्ट्रक्शन. या बहुत गंभीर डिस्कशन चल रहा है अभी. यहाँ पे आदमी बैठेगा खाना बनाएगा अच्छा नहीं लगेगा. होल उधर दे देगा. ये दीवार पूरा उठेगा. ये दीवार पूरा बंद हो जाएगा. हम लोग मैडम कंप्लेन कर रहे थे. बहुत ज़्यादा कंप्लेन हो रहा है. बस मेरा तो माथा दर्द गया है भाई. की लोग से उपाय नहीं है. बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो गया. हो जाएगा चाय से पीते अभी. डिस्कशन बनाया है ऐसे डिस्कशन अच्छा से डिस्कशन करके खत्म ही नहीं होगा ये दिन से ल. बाद में हम यूट्यूब में डाल देगा टाउके दाजू को. टाउके दाजू बालू डाल रहा है. मालिक तो ना बोला ना घंटा यार. मालिक तो है ना. बे गरे भन्दै परमिशन भइयो. अभी हम लोग के बीच में आ गया संतोष भाई. संतोष भाई तो हीरो ही रहे आते हैं. खतरा है लेकिन. It's time for the breakfast or the lunch. खाओरी कैसे खा रहा है? गाड़ी मंगवा ना. तू गाड़ी को तो गाड़ी गाड़ी जाम नहीं बोले. पार्क जाम. Oh, it's not good. मेरा मम्मी है. She is my mom. क्या बोलते हैं? रोज का कहानी. ओ येलो वाला का कंप्लेन, ब्लैक वाला का कंप्लेन, ग्रीन वाला का कंप्लेन. मेरा कंप्लेन कुछ भी नहीं है. हम लोग का इंजीनियर आया रीमा पाई. और हाइट में हाइट तो वही लिंटर का हिसाब से होगा ना. क्या लगा बेटा आराम से. हम लोग का छोटा मिस्त्री जो काम कर रहे हैं. यस अच्छा से काम करो दे मिस्त्री. अनि होगा बनाओ. बस ये सिविल इंजीनियर है. चलते हैं.
This is the entrance of my farmhouse. और मेरा बीवी जी अपना दीदी का साथ डिस्कशन कर रहे हैं. Like the cycle. हेलो लो जो पहले लो. चक्कर पेडल तो मारा बेटा. पेडल मारा. ये ले ले दो ना. जोर से हाँ. ले सीधा करो, आप सीधा करो. ए सीधा करो. अभी हम निकुम यालो में आया. निकुम यालो is a festival of Nisi tribes. अभी तो मैं नहीं रोको मिले हम तक. तो अभी हीरो ने ठीक सो नहीं ब्रो. अभी क्या है पंखा. It's called a fan, but it's a traditional fan. It's not a fan. पंखा It's called a fan, but it's a traditional fan. It's not a fan. आराम से निकलो लग जाएगा नहीं तो फिर. कदरा है यूनिक चीज. हाँ अच्छा से मारो दे. हम बहुत अच्छा से मारेंगे देखो. हाँ नो ये कम हो गया और 7 नंबर आ गया. नो भैया बस गया ना. आगे जोर से मारो. यहाँ इतना स्लो है. उधर से जोर के मारना है ना. ठीक से मारा ना नंबर 7 देखा. ये 7 नंबर बहुत आ रहा है ना आज. क्या लगा नंबर 7 लगा दिया देखा अभी लकी है जो भी बोलो. अभी लकी है. 200 मिल गया रे. 20 बहुत तकलीफ होगा मालिक लोग सर है. उसको बोर्ड को देखेगा रुका ना उसको भी रुका दो. मारो 7 नंबर 9 देखा मेरा दोस्त को 20 रुपए में 200 मिला है तो वो बार बार ट्राई कर रहा है फिर से. अभी हम लोग अमित भाई मारेगा. अमित भाई आराम से मारो. अमित भाई चलो मालिक पहले पैसे हमें देना पड़ता है. चलो मालिक घुमा दो. घुमाने दो घुरा दो. अभी यहाँ से मारना है ट्राई. गया 11 नंबर यहाँ में पहले नंबर चूज करना. जितना भी पैक रहा है मेरे लिए एकदम अनलकी हो रहा है. अभी देखता हूँ लास्ट 9 में लगा हुआ है. लास्ट ट्राई दे. लास्ट ट्राई करेंगे इसके बाद 9 में 30 6 में 20 हम 4 में डालेंगे. 10 रुपये लगा दो ना 100 जो भी देखा जाएगा. पैसा नहीं आया. इसका पेमेंट करेगा 200 का 400 गैम्बलिंग 400 फिर वाला माल पैसा कमाया पैसा लाल गरम हो गया 80 रुपए लाभ. The local wine. ये जो क्या है अभी बताइए ना सोयाबीन. This is the first class 200. Okay. And also the second class. सोयाबीन का This is the second class. You won't get drunk after drinking this. Buying by your local wine, eh? It's not like a wine, something like that. सोयाबीन है Soybean मत है सर. नहीं सोयाबीन अरे सड़ने वाला fermented soybean. इसके अंदर में सोयाबीन है, but this is the fermented soybean. दिस इज पकोड़ा. This is पकोड़ा. फर्स्ट क्लास वाला लेगा. एक बार थोड़ा हिला लेगा. अब बढ़िया झाग निकलेगा. ये पिक रेडी है. एंट्रेंस गेट ऑफ द प्रोग्राम लगा. उसी का गेम चालू होने वाला है. उसी को हम लोग दिखाएंगे है ना. अभी देखियो हम भी देख रहे हैं. हम भी नहीं खेलते एक्चुअली में. और हंसी नहीं खेलने से पहले हम लोग एक जज अपॉइंट करेगा. तो मैं
का टिकट है बाद में ये जज जो बोलेगा वही होगा मिलने से तो गया थे Yeah, this guy has won the quick 5 rounds. ध्यान से अपना अपना टिकट चेक कीजिए तो कौन मैं बुक चेक करूं और मेरा दोस्त अभी तक 1 गया है अब वाले टॉप लाइन अब टॉप लाइन खेल्नु पर्यो हैन 44 61 61 74 The winner of 1,20,000. नोदित पहले दिन बाल के ना The sign. So this is the first day of me in my village, in my hometown, and I came to the another village of my near my village. Hope you like the video. If you do like the village, do like subscribe the channel.